हेलो भाई, पहले एनिमल फिर मार्को, अब आ रहा बागी 4 का टीजर आपने देखा भाई? क्या लगता है कि ये बागी 4 एनिमल को, मार्को को बीट कर सकता है? इतना भयानक दिखाएगा कि सब मटन का दुकान में बैठा हुआ भाई। क्या लगता है? जरूर भाई नीचे कमेंट में करना। हम इसका बड़ा वीडियो नहीं बना रहे, बस शॉर्ट बना रहे ताकि आप लोग सब्सक्राइब करो, बेल आइकन को दबाओ और मेरा सपोर्ट करो। आप प्लीज कमेंट में लिखना जरूर भाई, क्या बागी 4 मार्को को फेल कर पाएगी? एनिमल तो मार्को का सामने कुछ नहीं है, क्या मार्को को बागी 4 फेल कर पाएगी कि नहीं भाई? भयानक टाइप का मूवी आ रहा है। तब तक लो भैया।